30 दिन के चैलेंज के साथ आज हम लोग का छठा दिन का चैलेंज, जिसमें मैं कहाँ पे रहता हूँ ये बताऊंगा, ठीक है ना। तो ये हम लोग का है एक छोटा सा घर, ठीक है ना। और जहाँ तक इसके अंदर चलिएगा तो इधर देखिए आपको मिल जाएगा पानी का और डिस्पोजल का डिब्बा उब्बा, ठीक है ना। जो हम लोग का दवा का दुकान है उसमें रहता है और मैं इसमें रहता हूँ, ठीक है ना। तो अंदर आइएगा तो ये मेरा बिस्तर हो गया, ठीक है ना। और मेरा वो स्टडी टेबल हो गया, ठीक है ना। और ऊपर में सेटअप मतलब कि बैठा हुआ था तो खोल उल कर सब रखा हुआ हूँ, जैसे मॉनिटर वो दिख रहा है, ठीक है ना। अब लग रहा है आप लोग का प्यार जिस तरह दिख रहा है, मुझे सेटअप फिर से बैठाना पड़ेगा और फिर से सेटअप बैठाकर सेटअप पर काम करना होगा। आप लोग सिर्फ वीडियो देखते हैं, उसको सब्सक्राइब नहीं करते, तो कम से कम सब्सक्राइब करिए, ठीक है ना। आपका प्यार व्यू के रूप में बरस रहा है मेरे ऊपर, लेकिन सब्सक्राइब करके भी मेरे ऊपर प्यार बरसाइए, ठीक है ना। आपका मतलब कि भाई है और मेहनत करेगा, ठीक है ना, अपने बारे में बताने का, ठीक है। आप लोग और बढ़िया से मुझे सपोर्ट करिए। धन्यवाद।